हेलो दोस्तों। जो लोग मुंह की बदबू से परेशान हैं वो रोज़ खाने के बाद एक लौंग चूसें। एक लौंग चूसने से उनके मुंह की दुर्गंध तो जाती है और इससे कफ, लार, शरीर से जो दुर्गंध आती है उससे भी उसे भी ये लौंग चूसने से चली जाती है। और इससे एसिडिटी दूर होती है, पाचन शक्ति बढ़ती है, गठिए की जो पेन है उस वे भी दूर होती है, जो मुंह में छाले होते हैं वो भी ख़त्म होते हैं। जो लोग पान में ज़्यादा चूना मिलाकर खाते हैं और उनसे उससे उनकी जीभ फट जाती है तो वह एक लौंग चूसने से ठीक हो जाती है। और जो लोग पाचन विकार के कारण मुंह से दुर्गंध आती है वो भोजन के बाद दोनों समय आधा चम्मच सौंफ चबाने से दूर होती है। और ये सूखी खांसी के लिए भी लाभदायक है। इससे बैठी हुई आवाज़ खुल जाती है और गले की खुश्की दूर होती है और आवाज़ भी ठीक होती है। और इसके लिए एक नुस्खा और है। 1 गिलास पानी में 1 नींबू का रस मिलाकर सुबह कुल्ला करने से मुंह की दुर्गंध दूर होती है। ऐसा 2 वीक तक करना चाहिए। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें। थैंक यू।